बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल। उम्मीद है कि आप सब लोग ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तो मौसम देखें यहाँ का बहुत ही ज़बरदस्त और बहुत ही प्यारा मौसम है। और ये जो है तकरीबन 11-12 बजे का टाइम है। वैसे सुबह से ही मौसम ऐसा था, जब मैं बिल्कुल सुबह को उठी 5 बजे तकरीबन जो है, उस टाइम भी बारिश भी हो रही थी और मौसम भी तकरीबन ऐसा था। अच्छा, यहाँ पे जो है मैं दोपहर का खाना रेडी करने वाली हूँ। और मैं जो है यहाँ पे बस नान बनाने की कोशिश कर रही हूँ। एक्चुअली आज ना बड़ा शदीद मेरा दिल कर रहा था कुछ चटपटा सा और ज़रा हैवी सा खाने को। और ख़ास तौर पे नान पे भी मेरा दिल था। और मौसम इतना ख़राब था कि बाज़ार तो जाने से ही रहे। तो बस सोचा खुद ही घर पे मैं ट्राई कर लेती हूँ। तो वैसे मैं पहले भी 1-2 बार बना चुकी हूँ, अच्छे ही बने थे। तकरीबन कुछ हद तक टेस्ट वैसा ही होता है। तो बस उसके लिए जो है पहले मैंने मैदा ले लिया, 2 कप्स जो है वो मैंने मैदे का लिया। और ये हाफ तकरीबन टेबल स्पून जो है ये बेकिंग सोडे का, सॉल्ट ऐड किया है मैंने इसमें। अब जो है इसमें मैं योगर्ट ऐड करूँगी। और ये थोड़ी सी जो है मैंने शुगर ऐड की है इसमें, 1 टीस्पून या ऐसे ही तकरीबन। अच्छा, और थोड़ी सी और भी मैंने शुगर ऐड कर दी है। और तकरीबन 2 टीस्पून जो है वो डाली। और ये साथ में जो है बेबी साहब आ चुके हैं साथ में हैं, उनके भी शामिल हैं। अच्छा, यहाँ पे जो है मैंने ऑयल ऐड किया है तकरीबन 1/4 कप जो होता है यही वाला। और 1 कप फुल जो है मैंने योगर्ट का ऐड किया है। बस अब जो है मैं इसको ना अच्छे तरीके से गूंद लेती हूँ। और फिर इसको ना कुछ देर के लिए रख लूँगी। और जितनी देर में ये मैं रखूँगी, यानी कि ये थोड़ा सा जो है वार्म हो जाए, तो उतनी देर में जो है फिर मैं सालन बना लूँगी। अच्छा, बस इसको मैंने थोड़ा थोड़ा पानी मिला के तो अच्छे तरीके से गूंद लिया। अब बस मैं कवर करके इसको रख देती हूँ। और यहाँ जो है बस अपने टेस्ट और ख्वाहिश के मुताबिक, जैसे कि मैंने पहले बताया है, चटपटा खाने को दिल कर रहा है तो खुद से ही इंग्रेडिएंट ऐड करके मैं चिकन कढ़ाई जो है बना रही हूँ। जैसे जैसे मेरा मूड किया मैंने बस वो इंग्रेडिएंट डाले और बहुत ही मज़े की और अच्छी बनी। तो पहले जो है मैंने ऑयल में चिकन डाल के और सॉल्ट डाल के तो बस मैं इसको फ्राई कर लेती हूँ अच्छे तरीके से। अच्छा, ऑयल जो है मैंने वो ऑयल तो यूज़ नहीं किया। ये जो है ना, ये मैं देसी घी में, यानी कि जो खालिस घी होता है, मैं उसमें बना रही हूँ। और उसके बाद जो एक्स्ट्रा ऑयल है वो मैं निकाल लूँगी। बस चिकन को देखें, ये तकरीबन मैंने बहुत अच्छे से फ्राई किया, तकरीबन ये पिंक सा और रेड सा हो गया। अब यहाँ पे जो है 1 टेबल स्पून भर के जो है मैंने वो जिंजर और गार्लिक का वो डाला है। इनको मैंने अभी फ्रेश ही पीसा है, ये मैं पेस्ट नहीं ऐड कर रही इसमें। बस तो इसको भी तकरीबन मैं अच्छे तरीके से मज़ीद जो है जिंजर और गार्लिक को मैंने ब्राउन किया है। अब मैंने जो है 2 मीडियम साइज़ के टोमेटो वो ऐड किए हैं इसमें। बस अब थोड़ी देर बाद जो है जैसे ये सॉफ्ट हुए तो अब मैं जो स्पाइसेस हैं अपने वो ऐड करने वाली हूँ। ये जो है मैंने क्यूमिन सीड यानी कि ज़ीरे का पाउडर डाला है। ख़ुद ही मैंने इसको भी पीसा है, ज़्यादा बारीक नहीं पीसा। और सॉल्ट ऐड कर रही हूँ इसमें, क्योंकि सॉल्ट मैंने थोड़ा पहले भी डाला था। और ये जो है कोरिएंडर पाउडर यानी कि सूखा हुआ धनिया क्रश किया हुआ वो डाला है मैंने। अब जो है ये मैं ब्लैक पेपर यानी कि काली मिर्च पिसी हुई वो डाल रही हूँ। साथ ही जो है थोड़े से मैं जो रेड चिली फ्लेक्स हैं वो डालूँगी, बल्कि बिल्कुल ही थोड़ा सा मैंने चिली ऐड की है इसमें।
बस अब थोड़ा सा स्पाइसेस को जो है फ्राई कर लेते हैं। अच्छा, वैसे ये बहुत ही मज़े का जो है ये सालन बना था, और उस टाइम जैसे ही मुझे क्रेविंग हुई ना ये चीज़ खाने की, सेम वैसे ही जाके बना। अब जो है मैंने ग्रीन चिली डाली है, साथ ही जो है योगर्ट में ऐड करके, तो थोड़ा सा इसको मिक्स करके फिर मैं इसको दम पे रख दूँगी, और बिल्कुल लो फ्लेम पे कि चिकन भी हमारा इसमें जो है वो अच्छे तरीके से गल जाए। लेकिन कितनी ज़बरदस्त और माशाल्लाह बहुत ही प्यारी शक्ल लग रही है सालन की, और खाने में भी बहुत ही टेस्टी और बहुत ही जल्दी बना था। मैंने आज खाना बहुत लेट शुरू किया था, और तकरीबन 40 मिनट्स में ये नान और सालन साथ में जो है बिल्कुल रेडी हो चुका था। बस अब चिकन को मैं चेक कर लेती हूँ कि ये अच्छे तरीके से अंदर से गला है या नहीं, नहीं तो मैं इसको थोड़ी देर और दम पे रख दूँगी। बस थोड़ी देर और इसको दम पे रखने वाली हूँ। अब इसको जो है मैं साइड वाले चूल्हे पे रख देती हूँ, और साथ ही जो है मैं नान बनाना शुरू कर देती हूँ। तो बस मैंने जो पेड़े हैं वो बना के रख लिए हैं, अब मैं एक एक को बनाना शुरू कर देती हूँ।